अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल भजूरिया पोल्ट्री एंड कैटल फार्म को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज जो है आप लोगों को फार्म की अपडेट देंगे और जो बीमारी चल रही है, जो स्किन पे दानों की बीमारी आ जाती है जिससे गोश्त भी खराब होता है, वो बहुत अफेक्टिव बीमारी है। वो फ़ौरन अफेक्ट कर रही है जानवरों को, वो वबा बहुत फैली हुई है। जो तो वैक्सीन कल कर दी हमने भी और कर देनी चाहिए। जिसने नहीं की है वो कर दे वैक्सीन, तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो बीमारी जो है उससे गोश्त भी ख़राब होता है, बहुत अफेक्ट करती है और कुछ भी हो सकता है उससे। और जो है हमने जो तकरीबन 17 तारीख को वैक्सीन कर दी है सब टोटल जानवरों की, और अल्हम्दुलिल्लाह जो दिल जो है मुतमईन है अब इस चीज़ से, ये बीमारी से। और अभी जो है वनडे का टाइम भी हो चुका है माशाल्लाह, और जानवरों को वंडा दे दिया है और बहुत शौक से वंडा उठाते हैं जानवर। और इससे पहले जो है पानी भी दे दिया है, पहले पानी देते हैं और फिर जो है माशाल्लाह वंडा उठाते जानवर, और बड़े शौक से खाते सारे जानवर वंडा। तो ये हमारा कोडू, ये ना, और गुलाबी, ये पांडा। तो तकरीबन जो है आधे घंटे में सारी खुलियाँ जो है ये खाली हो जाती है। और जो है ये सारे जानवर जो है फॉर सेल के लिए भी है, तो रब्ता भी कर सकते हैं अगर जिसको इनमें से कोई किसी को पसंद आ रहा हो जानवर। तो अब जो है अगले साल के जो जानवर हैं उन पे चलते हैं, जो अगले साल रातों में आएंगे। तो अब जो है हमने घी भी बंद कर दिया है, क्योंकि जो है सर्दियों का भी एंड आ चुका है, तो घी भी इसलिए जो है बंद कर दिया। अब जो तकरीबन 5-10 दिन तकरीबन थोड़ी गर्मी और बढ़ जाए तो फिर हम जो है सरसों का तेल भी स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह अपडेट भी आती रहेंगी फार्म की भी। और ये जो है सारे अगले साल के जानवर हैं, और ये भी फोर सेल के लिए मौजूद हैं। जिसको पसंद है वो रब्ता कर सकते हैं। वंडा अभी दिया है, सिर्फ 5 मिनट है। अब जो है आंडू बकरों की तरफ चलते हैं। बकरों को वंडा दे दिया और उन्होंने उठा भी लिया है वंडा। ये सारे जो है ब्रीडर है। ये जो मैंने आपको बताया था कि ये जो है वंडा मिलाने का और वंडा भिगोने के लिए ये जगह बनाई है, अभी कुछ टाइम हुआ इसको बनाए हुए। और ये जो है सारी बकरियां हैं, सारी फीमेल्स है। ये उसमें एक जो है वो मेल है, वो सामने जो है नाची का, और ये फीमेल है नाची की। ये भी जो है गबन है, तकरीबन 1.5-2 महीने इसमें रहेगा। और जो है एक बकरी ने बच्चा दे दिया, उसी के पास बेटा देख सकते हैं आप, वो बच्चा भी दिया हुआ माशाल्लाह एक बकरी ने। ऑफ ऑफ ऑफ। तो वैक्सीन जिसने वो नहीं करवाई है जो, तो वो करवा ली जाए तो ज़्यादा बेहतर है। बहुत अफेक्टिव बीमारी है वो, इस वजह से जो है मैं भी करवा चुका हूँ। और मैं आपको जो है उसका वो जो जैसे अफेक्ट करती है और जो दाने आते हैं उसकी भी पिक्चर आपको मैं दिखा दूंगा, कितनी अफेक्टिव बीमारी है। ये जो है गाय बच्चे हैं, इन गायों को भी माशाल्लाह कर दी है वैक्सीन, और ये माशाल्लाह बच्चे हैं। तो आज की यही अपडेट थी, और इंशाल्लाह हर 1-2 दिन 3 दिन के बाद जो है अपडेट आती रहेगी फार्म की। और अभी जो है ये पेड़े बन रहे हैं जानवरों के लिए, फिर जो है कल सारे जानवर पे बाड़ बन देंगे। तो ऐसे ही रोज़ रूटीन के हिसाब से जो है ये चल रहा होता है सब। ये सारे अभी बनेंगे पेड़े। और जो है हमने जो है सर्दी की वजह से पर्दे भी लगाए थे, वो आपको दिखाया नहीं था, ये भी दिखाए। ये जो है पर्दे दरवाजे बंद होते हैं ना, नीचे हो जाते हैं। तो अभी तो है तकरीबन एंड आने वाला है सर्दियों का। अब जो है गर्मियाँ स्टार्ट होने वाली है, तो इंशाल्लाह जो है फिर सब जो है फिर बाहर भी बंद देंगे। अभी जो है बाहर बांध भी नहीं देते हम लोग, तो जल्दी बंद कर देते, क्योंकि जो है सर्दी जो ठंड बढ़ जाती है शाम में, तो इस वजह से हम जो है जल्दी धूप में अंदर कर देते हैं माल। तो इस वजह से जो है माल सारा अंदर कर देते हैं, और जो है जानवरों को वंडा देने से पहले जो है पानी पिला देते हैं। और तो ये अपडेट थी फार्म की।
और अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाल्लाह अपडेट्स आती रहेंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मेरे चैनल बजुड़िया पोल्ट्री एंड कैटल फार्म को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सके। अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय।